पंजाब और सिंध के मुख्तलिफ इलाकों में तेज़ हवाओं के साथ बादल बरसे तो गर्मी का जोर टूटने से मौसम खुशगवार हो गया। शुजाबाद, मुल्तान, बिहारी, मुजफ्फरगढ़ के मुख्तलिफ इलाकों में रात गए कहीं हल्की तो कहीं तेज़ बारिश से मौसम सुहाना हो गया। मुल्तान में वक्फे से होने वाली बारिश से नशेबी इलाकों में पानी जमा हो गया। सिंध की तहसील गंबट, ठरी, मीरा, हैदराबाद समेत दीगर शहरों में बारिश के साथ ठंडी हवाएं चल पड़ी। कोट, छट्टा, फोर्ट, मंदरू, सखी, सरवर और कोहे सुलेमा के पहाड़ी सिलसिले में मौसलाधार तूफानी बारिश का सिलसिला जारी है। बारिश की पहली बूंद के साथ मुतादिद फीडर स्लिप कर गए, जिसके बायस कई इलाके अंधेरों में डूब गए।